Hello all, I Jatin welcomes you all to our YouTube channel A to Z Softech. If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag Jatin sir, hashtag A to Z Softech. Now, let's start with the topic. Next is tags and subroutines. This will be the last topic of unit 4. इसके बाद unit 4 complete हो जाएगी. Unit 4 में 8085 के कुछ programs हैं. Programs में आप लोग से share कर दूंगा. Otherwise, you will found that programs in the link. Okay? Now, what is the stacks and subroutines? Stack क्या होती है? Stack एक memory implementation होती है. Memory implementation का मतलब क्या होता है? किस तरीके से आप memory को represent कर रहे हो? That is known as stack. Okay? Like, this is a memory block, and if this memory block works on a principle of last in first out, then we will call it as a stack. Okay? Subroutine. Subroutine means function. Function, method, procedure, subprogram, subprocedure, all these things are same. Function का मतलब क्या होता है? Subroutine. Subroutine का मतलब क्या होता है? Function. जो काम function कर रहा है, वही काम subroutine कर रहा है. अलग-अलग language में concept same है, अलग-अलग language में इनके नाम अलग-अलग हो जाते हैं. Okay? Now, today in this topic, stacks and subroutines. हम क्या समझेंगे कि why this stack and subroutines are important in programming concept. Okay, what is the significance and need of stack and subroutines? Now first is stack. सबसे पहले stack के बारे में पढ़ेंगे. जो stack आप लोगों ने C language में implement किया होगा, data structure में implement किया होगा, that is from 0 to 10 or 100. आपने ये addresses दिए हैं. 0 to 100 तो आप स्टार्ट करते हैं 0 से इंप्लीमेंट करना इस तरीके से. ओके, बट इन एक्चुअल अगर आप हार्डवेयर के ऊपर इसको इंप्लीमेंट करते हैं देन इट विल बी इंप्लीमेंटिंग फ्रॉम 100 टू 0 मींस इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. इन द बैकवर्ड डायरेक्शन. बैकवर्ड डायरेक्शन का मतलब क्या हो गया? सबसे पहले बॉटम ऑफ स्टैक फिल होगा. सबसे पहले बॉटम ऑफ स्टैक फिल होगा. व्हाई? बिकॉज़ आपके पास एक इनिशियल लोकेशन तो है. इनिशियल लोकेशन से आपको ये पता है कि आगे आपको 100 वेरिएबल्स डालने हैं या 100 लोकेशंस आगे जानी है, तो आप इनिशियल लोकेशन से काउंट होकर 100 पे चले जाके वहीं रुक गए. तो दिस विल बी द स्टैक पॉइंटर. इन केस ऑफ एम्प्टी स्टैक दिस विल बी द स्टैक पॉइंटर. जैसे जैसे एलिमेंट डलता जाएगा ये एक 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 ऊपर बढ़ता चला जाएगा. जैसे जैसे आप एलिमेंट डालोगे ये एक एक स्टेप ऊपर मूव ऑन करता चला जाएगा. ठीक है, so last element will be inserted at zeroth location. Last element will be inserted at zeroth location. So this is known as backward implementation of stack. What it calls? It calls backward implementation of stack. So stack means last in first out. Okay, so we implement memory in the form of LIFO. We implement memory in the form of LIFO. Stack is what? It is an area of memory identified by the programmer for temporary storage of information. Means stack kya hai? Stack koi alag se kuch nahi hai. Memory ka hi area hai. Ab is memory ke area ko last in first out par implement kiya hai. Okay? Last in first out means जो एलिमेंट सबसे बाद में इंसर्ट होगा वो सबसे पहले पिक आउट हो जाएगा. द स्टैक नॉर्मली ग्रोज बैकवर्ड इनटू मेमोरी. द स्टैक नॉर्मली ग्रोज बैकवर्ड्स इनटू मेमोरी. इन अदर वर्ड्स द प्रोग्रामर डिफाइंस द बॉटम ऑफ द स्टैक एंड स्टैक ग्रोज अप रिड्यूसिंग द एड्रेस रेंज. सबसे लास्ट एड्रेस से हम इंसर्शन शुरू करेंगे एंड बाय रिड्यूसिंग माइनस वन माइनस वन माइनस वन करते हुए टूवर्ड्स अपसाइड मूव करेंगे. मीन्स 100 टू 0 और इन हेक्साडेसिमल
फ्रॉम एफ टू जीरो, एफ से जीरो की तरफ मूव करेंगे देन इट विल बी कॉल्ड एज अ बैकवर्ड ट्रैकिंग ऑफ स्टेप. सो नेक्स्ट इज इन केस ऑफ 8085 द स्टैक इज डिफाइंड बाय सेटिंग स्टैक पॉइंटर. सी लैंग्वेज में जब आपने प्रोग्रामिंग की थी तो वहां पर एक स्टैक इंप्लीमेंटेशन के लिए आप टॉप ऑफ स्टैक वेरिएबल बना रहे, दैट इज नोन एज टॉप स्टैक. जो टॉप ऑफ स्टैक वेरिएबल है वही सेम यहां पर स्टैक पॉइंटर के नाम से एक रजिस्टर है उसमें होता है. नाउ लाइक स्टैक पॉइंटर इज अ रजिस्टर, रजिस्टर लाइक ए बी सी, ओके, इट इज अ 16-bit रजिस्टर इन 8085. इट इज अ 16-bit रजिस्टर. सो this register will saves the address of top of stack. Top of stack means the location where the last item have filled, means jis location se aapne insertion ya deletion karna hai us location ka address stack pointer register mein rehta hai. Okay, insertion and deletion are known as push and pop. Push means insertion, pop means deletion. Or storing information means push, retrieving information means pop. Okay? As the stack pointer is of 16-bit, so it can take 16-bit data. Now see this instruction. This instruction performs like इस तरह की इंस्ट्रक्शन हमने पढ़ी है LXI H, 3000H. H is a register. LXI means HL register pair की बात हो रही थी. यहाँ पर HL register pair जो कितने बिट का रहता था, 16 बिट का. In this case stack pointer is alone of 16 bit. Stack pointer अकेला 16 bit का है, so इसलिए हमने सिर्फ LXI SP लिखा है. LXI SP. Again जैसे यहाँ पे 3000 लिखा था एक, तो यहाँ पर भी आपने एक एड्रेस लिख दिया. Let that address is FFFF. Why it is FFFF? Means this, why this is the last address? This sets the stack pointer to location this. Jo apne upar mention kiya. This is the end of the memory for 8085. Can anyone explain that why it is the end memory of 8085? We have 16-bit address lines in 8085. Okay. It means 2 raised to power 6 and 2 raised to power 10, that is 64 KB. 64 KB ke maximum address jo humne addressing padhi thi tab bataya tha maine aapko, that tetra 0H se tetra FH tak jata. H means hexadecimal. Okay, ye address range hai memory ki in case of 8085. Okay, that's why yahan tetra F means this is the end of the memory, means total puri memory aapne stack pe implement kar. टोटल पूरी मेमोरी ही आपने स्टैक में इंप्लीमेंट कर दी. नाउ द साइज ऑफ स्टैक इज लिमिटेड ओनली बाय द अवेलेबल मेमोरी. सी साइज ऑफ द स्टैक, साइज ऑफ द स्टैक मतलब क्या हो गया कि जो स्टैक का साइज है, यहां पर आपने कितनी मेमोरी ली है उसके हिसाब से इट इज लिमिटेड ओनली बाय द अवेलेबल मेमोरी. जितनी मेमोरी आपके पास अवेलेबल है उसी के हिसाब से आप बता सकते हैं जितनी मेमोरी आपके पास अवेलेबल है. लाइक यहाँ पर आपके पास जीरो से एफ तक का स्पेस था, ओके, और इस सारे को आपने स्टैक में इंप्लीमेंट कर दिया तो स्टैक का साइज ये बन गया. अगर आपके पास लाइक 2 KG का मटेरियल है और वो सारा आपने इंप्लीमेंट कर दिया तो वो 2 KG तक का ही बना. इट इज नॉट पॉसिबल दैट यू हैव 2 एंड यू कैन सप्लाई 20. दिस इज नॉट पॉसिबल. सो साइज ऑफ स्टैक इज लिमिटेड टू द अवेलेबल मेमोरी. जितनी मेमोरी अवेलेबल है उतनी उसी में आप स्टैक इंप्लीमेंट कर सकते. Information is saved on the stack by pushing it on. Push means save करना है, यानी कि insert करना है. Retrieval means you are taking out, means deleting, so that means pop. Okay, so push and pop means insertion and deletion respectively. Next, we take an example of push instruction. Either push or pop or both, the instructions works with the register pairs only. Why? Because as you just got to know, stack pointer is of 16 bit. Okay, if this register is of 16 bit, iska matlab kya hua?
ये 16 बिट का ही डेटा लेगा, 16 बिट का डेटा लेगा, इसका मतलब यहां पर जो वैल्यू आपने स्टोर कराई है वो भी एक 16 बिट के रजिस्टर में जाएंगी, बट इन केस ऑफ 8085 ईच रजिस्टर इज ऑफ 8 बिट, टू मेक रजिस्टर ऑफ 16 बिट वी नीड टू यूज रजिस्टर पेयर, सो वी कैन यूज बी सी डी ई एच एल, स्टैक पॉइंटर इज बाय डिफॉल्ट फॉर स्टैक, ओके। पुश पॉप आर द वन बाइट इंस्ट्रक्शन, व्हाई, बिकॉज़ यहां पर एक रजिस्टर मेंशन है बी डी ई, रजिस्टर कौन सा मेंशन किया सिर्फ बी, सी ई और एल जो लोअर ऑर्डर है वो ऑटोमेटिकली इंक्लूड हो जाएंगे रजिस्टर पेयर के केस में। नाउ सी एज दिस इज अ बैकवर्ड इंप्लीमेंटेशन देन फॉर पुश यू नीड टू डिक्रीज द काउंटर फर्स्ट एंड देन कॉपी द कंटेंट, अगेन डिक्रीज द काउंटर देन कॉपी द कंटेंट्स। इन एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन जब आप सी में इंप्लीमेंट करते हो तो आपने पुश के केस में प्लस करते हो और पॉप के केस में माइनस करते हो, पुश के केस में प्लस होता है पॉप के केस में माइनस होता है, बट इन एक्चुअल वी डिड सब्ट्रैक्शन और डिक्रीमेंट फॉर पुश एंड इंक्रीमेंट फॉर पॉप। सी हाउ पुश एंड पॉप इंस्ट्रक्शन वर्क्स। पुश पीएसडब्ल्यू का मतलब क्या होगा, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड मतलब एक सीक्वेंस होता है जो आपका एग्जीक्यूट करता है किसी भी टास्क को, इट्स लाइक अ कमांड वर्ड, स्टेटस वर्ड, ऐसी प्रोग्राम स्टेटस वर्ड, ओके। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पुश के केस में डिक्रीमेंट, देन कॉपी द कंटेंट, देन डिक्रीमेंट, देन कॉपी द कंटेंट, वेदर द कंटेंट इज फ्रॉम एनी रजिस्टर, रजिस्टर ए, एक्यूमुलेटर, फ्लैग रजिस्टर, बी सी डी ई एच एल, कोई भी रजिस्टर हो सकता है। सिमिलरली फॉर पॉप, फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू कॉपी, बिकॉज इफ यू इंक्रीमेंटेड और डिक्रीमेंटेड देन The location has been changed. Stack pointer always points the last filled location. Okay? Stack pointer always points towards the last filled location. So, if you need to fill another, then you have to move the pointer. But if you remove or retrieve the content, then you need टू कॉपी द कंटेंट फर्स्ट, सो पॉप के केस में पहले कॉपी होगा, देन इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट मीन्स टूवर्ड्स बिलो, नीचे की तरफ आप बढ़ेंगे, अगेन कॉपी, अगेन इंक्रीमेंट, ओके। नाउ नेक्स्ट इज सबरूटीन। सबरूटीन इज वेरी इंपॉर्टेंट, सबरूटीन इज लाइक अ फंक्शन, ओके। व्हाट इज द नीड ऑफ फंक्शन, नीड ऑफ फंक्शन इज, हम फंक्शन क्यों बनाते हैं किसी लैंग्वेज में, किसी प्रोग्राम में, फंक्शन बनाने का मेन पर्सपेक्टिव ये होता है कि अगर आपके पास कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं जो बार बार एग्जीक्यूट होनी है, कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं जो बार बार एग्जीक्यूट होनी है, तो वो आप डायरेक्टली इस सब प्रोग्राम में या सब रूटीन में या फंक्शन में लिखिए और डायरेक्टली इस फंक्शन को कॉल करो, ओके। तो उन इंस्ट्रक्शंस को, उन सेट ऑफ प्रोग्राम्स को, उस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को, बंच ऑफ इंस्ट्रक्शंस को आपको बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ओके। So, subroutine is what is a group of instructions, and rather than repeating the same instruction several times, they can be grouped and called. So, like a print, एक print के नाम से आपने method बना लिया, function बना लिया, जब भी आपको कुछ print करना हो, आप just print को call करिए, वो automatically इस task को execute करेगा. Otherwise, आपको क्या करना पड़ेगा, हर बार print के लिए जो code आपने किया है, वो code आपको बार बार लिखना पड़ेगा. Okay? Now, a subroutine can exist anywhere in the code, specifically in assembly language. Assembly language में आप subroutine को program में कहीं पर भी place कर सकते हो, but we place this after the main program. Just like in C, main के बंद होने के बाद आप कोई function को define करते हैं, हम यहाँ पर भी generally वही करते हैं, जिससे आपके जो subroutine है, उसमें कोई calling में problem ना आए. Okay? So, पहले आपका एक program general start हुआ, 2000 लोकेशन से, और ये लोकेशन, ये प्रोग्राम आपका यहाँ यहाँ तक चला हॉल्ट तक, उसके बाद आपका सबरूटीन वन बना और ये रिटर्न स्टेटमेंट तक चला, फिर आपका कुछ और सबरूटीन बना और अलग अलग स्टेटमेंट तक चला, तो ये सबरूटीन वन हो गया, ये मेन हो गया और ये सबरूटीन टू एंड सो ऑन, ओके। कभी भी सबरूटीन बनाना है,
इफ यू वॉन्ट टू फॉर्म अ सब रूटीन देन देर आर टू इंस्ट्रक्शन इन 8085 और 8085 में दो इंस्ट्रक्शन होती है, कौन कौन सी, कॉल एंड रिटर्न, कॉल एंड रिटर्न इंस्ट्रक्शन आर देयर. ओके, कॉल इंस्ट्रक्शन टू कॉल और रीडायरेक्ट द प्रोग्राम फ्रॉम मेन टू सब रूटीन. ओके, मेन से सब रूटीन पर जाने के लिए आप कॉल इंस्ट्रक्शन करोगे, वेयर एज सब रूटीन टू मेन, सब रूटीन से वापस आने के लिए आप रिटर्न इंस्ट्रक्शन को यूज करोगे. ओके, यू कैन यूज कॉल एंड रिटर्न फॉर सब रूटीन्स. द डिफरेंस बिटवीन कॉल एंड रिटर्न, लाइक कॉल भी कंट्रोल ट्रांसफर करती है, रिटर्न भी कंट्रोल ट्रांसफर करती है, देन व्हाट इज द डिफरेंस. द डिफरेंस इज दैट कॉल इंस्ट्रक्शन ट्रांसफर्स द कंट्रोल फ्रॉम मेन टू सब रूटीन एंड सब रूटीन एंड फ्रॉम ट्रांसफरिंग फ्रॉम सब रूटीन टू मेन द रिटर्न इंस्ट्रक्शन इज यूज्ड. नाउ कॉल इंस्ट्रक्शन, व्हाट हैपेंस व्हेन अ कॉल इंस्ट्रक्शन इज देयर, दिस इज द सिंटैक्स ऑफ द कॉल इंस्ट्रक्शन. You need to write call and then an address. So when a call instruction is fetched, the microprocessor knows that the next two memory locations contain 16-bit subroutine address in the memory. So this 16-bit subroutine address, iske upar microprocessor jump karega. Microprocessor reads this subroutine address and plays them in either 8-bit of register W and Z. W और Z दो temporary registers होते हैं जिनमें ये 16-bit के address को place किया जाता है. Apart from that, current address means like यहाँ पर एक call instruction आती है. Okay, call instruction में आपका 2070 लिखा हुआ है, तो ये वाला address तो save हो जाएगा stack pointer में, ये वाला address save हो जाएगा program counter में. Program counter मतलब next instruction execute होनी है, तो next instruction यहाँ से execute होगी. कहां तक एग्जीक्यूट होगी, जब तक रिटर्न नहीं आती. जैसे ही रिटर्न स्टेटमेंट आएगी तो क्या करेगा, स्टैक पॉइंटर से वैल्यू उठाएगा और वहां पर कंट्रोल जंप कर देगा. ओके, सी पुशेस द करंट वैल्यू ऑफ प्रोग्राम काउंटर इनटू द स्टैक जो रिटर्न एड्रेस होगा एंड लोड्स द प्रोग्राम काउंटर विद 16-bit एड्रेस सप्लाइड विद द कॉल इंस्ट्रक्शन फ्रॉम WZ रजिस्टर. जो WZ रजिस्टर में डाला था आपने, उसको प्रोग्राम काउंटर में डालेंगे इस वाली वैल्यू को, और इस वाली वैल्यू को डाल देंगे हम स्टैक पॉइंटर में. कॉल इंस्ट्रक्शन इज आल्सो कंडीशनल, मींस अगर आपने किसी कंडीशन पर ही किसी सबरूटीन को कॉल करना है, लाइक कंडीशन कौन कौन सी होती है, कंडीशन वर्क्स ऑन अ फ्लैग रजिस्टर कैरी साइन जीरो एंड पैरिटी. सो सीसी मींस कॉल इफ कैरी, call if not carry, call if zero, call if not zero, call if negative, call if positive. Okay, so these are the instructions of the opcodes of the mnemonics that are used as conditional call instructions. When there is a call and conditional call also, there must be a return and conditional return statement. There must be return and conditional return instructions. Return means it retrieves. Earlier we have saved the current value of the stack. Now it retrieves the return address from the stack, top of stack se uthayega, and then loads the program counter with this return address. Is value ko kahan dalenge? Program counter mein. Aur tabhi aapka control program counter idhar transfer ho jayega. Conditional return, just like the call, we have also the conditional return statements. Conditional return statements what? Return if carry, return if not carry, return if zero, return if not zero, return if negative, return if positive, return if parity, even return if parity odd, as their name, return if zero, RZ, return if zero, RPE, return if parity even, RC, return carry, RNC, return not carry. So all these instructions are conditional return instructions. As per the requirement, you can use conditional call or conditional return instructions. This was the reference of these slides. Here your unit 4 completes. Unit 4 आपकी complete हो गई है. इसके साथ कुछ 8085 के programs थे, उनका link मैं आज share कर दूंगा इसी video के साथ ही.
वो प्रोग्राम्स आप देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, एक अच्छा लार्ज डॉक्यूमेंट है, मैक्सिमम प्रोग्राम्स आपको उसी डॉक्यूमेंट में एक सिंगल फाइल पे मिल जाएंगे। सो दिस इज ऑल अबाउट फॉर यूनिट 4। थैंक यू एवरीवन। थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस लिसनिंग। प्लीज फील फ्री टू आस्क फॉर क्वेरीज। यू कैन फाइंड आवर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स जस्ट बिलो द वीडियो। थैंक यू वंस अगेन।